कॉस्मिक बाइट पेंडोरा मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। तो ये निकला है हमारा कीबोर्ड और इसमें हमको एक यूज़र मैनुअल और एक की कैप पुलर मिलेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा 87 कीज़ लेआउट वाला कीबोर्ड है। इसमें 10 कीलेस हैं और ये ब्लू स्विचेस में आते हैं एंड इसमें रेड स्विचेस भी आते हैं। तो फर्स्ट लुक में ये कीबोर्ड काफ़ी हमको अच्छा सा लगता है एंड काफ़ी कॉम्पैक्ट सा डिज़ाइन है। एंड जो ये आप इसकी प्लेट देख रहे हैं जिस पर ये कॉस्मिक बाइट लिखा है, एंड आप ये जो इसकी प्लेट देख रहे हैं जिस पर ये कॉस्मिक बाइट लिखा है, ये मेटल की है। एंड इसकी बैक साइड की बात करें तो ये कंप्लीट प्लास्टिक का है एंड इसमें हमको 2 एलिवेटेड क्लिप्स भी मिल जाती हैं। एंड इसके वायर की बात करें तो इसमें हमको ब्रेडेड वायर नहीं मिलेगी, इसमें रबड़ वायर है, लेकिन इसकी जो वायर की क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है एंड काफ़ी मोटी सी इसकी वो रबड़ वायर है। एंड टॉप में हमको ये सारी मल्टीमीडिया कीज़ मिल जाएंगी आपके फंक्शन कीज़ के साथ। तो अब बात कर लेते हैं इसके की फीचर्स के बारे में। ये हमको ब्लू स्विचेस एंड रेड स्विचेस दोनों में मिलते हैं एंड इसमें जो हमको स्विचेस मिलते हैं वो ओटेम्यू के मिलते हैं। एंड ऑब्वियस सी बात है जिस प्राइस रेंज में ये कीबोर्ड आता है उसमें हमको ओटेम्यू के ही स्विचेस मिलेंगे एंड 5000 की रेंज में सारे हमको ओटेम्यू के ही स्विचेस देखने को मिलते हैं। तो ये ब्लू स्विच एंड रेड स्विचेस दोनों में आता है। तो मैंने ये ब्लू स्विचेस वाला मंगाया है बिकॉज ये थोड़ा सा चीप पड़ रहा था। ये 1500 का आता है एंड आज की डेट में अगर आप अमेज़ोन पे देखेंगे तो ये मे बी 1800 के समथिंग दिखा रहा होगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। एंड जितने भी हमारे ये 2000, 3000, 4000 वाले जो ये कीबोर्ड होते हैं मैकेनिकल, उसमें हमको ये ओटेम्यू के ही स्विचेस देखने को मिलते हैं। तो ऐसे इसमें कोई, लेकिन ये काफ़ी अच्छे होते हैं। एंड अब स्विचेस की बात चली रही है तो ब्लू स्विचेस हैं तो इसकी आवाज़ भी सुना देता हूँ, तो सुनते हैं। तो इनके अंदर हमको इंजेक्शन मोल्डेड डबल शॉट की कैप्स देखने को मिलती हैं। एंड सरल भाषा में समझाऊँ तो इसकी जो ये की कैप्स के ऊपर जो ये राइटिंग लिखी हुई है ये कभी मिटेंगे नहीं, चाहे जितना आप हार्श यूज़ कर लो। एंड कॉस्मिक बाइट का कहना है कि ये 50 मिलियन की स्ट्रोक सेंड कर देते हैं। अब पता नहीं ये कितना सच है कितना नहीं, कॉस्मिक बाइट बोल रहा है तो मे बी सच ही होगा। एंड इन कीबोर्ड में हमको ऑल की एंटी घोस्टिंग देखने को मिलती है एंड इसको हम लोग 6 की एंटी घोस्टिंग में भी कन्वर्ट कर सकते हैं FN+ स्क्रॉल लॉक दबा के। जैसे कि अभी यहाँ पे मैं फंक्शन प्लस स्क्रॉल लॉक दबाऊंगा एंड यहाँ पे फिर की रजिस्टर्ड स्टार्ट करूँगा तो यहाँ पे सिर्फ 6 की रजिस्टर्ड होंगी। लाइक देखिए 1 2 3 4 5 6 7 पे क्लिक किया, नहीं हुआ, 8 9 कुछ नहीं हुआ। एंड अगेन फंक्शन प्लस स्क्रॉल लॉक दबाया एंड मैं यहाँ पे सारी कीज़ को क्लिक करूँगा तो यहाँ पे सारी कीज़ रही। एंड इस कीबोर्ड के साथ कोई सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं आता था एंड ऑब्वियसली आपको पता लग ही रहा होगा कि ये एक RGB नहीं है, ये रेनबो कलर्स की लाइट है। मतलब एक ही लाइन में आपको एक ही कलर की लाइट देखने को मिलेगी। तो इसमें डिफरेंट लाइन में अलग अलग कलर हैं। लाइक ऊपर रेड है, नीचे येलो है एंड फिर उसके नीचे ग्रीन है, फिर ब्लू एंड पर्पल लाइक दिस। तो एंड इसी के अकॉर्डिंग इसके इफेक्ट चेंज होते हैं। एंड इसमें हमको 8 गेम मोड देखने को मिलते हैं जो कि FN+1 से लेके FN+8 तक हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं। Not a game, it's a rich thing. तो डिफरेंट गेम्स के हिसाब से हम डिफरेंट कलर चेंज कर सकते हैं। एंड इसकी यूज़र मैनुअल में हमको सारे गेम मोड्स के डिस्क्रिप्शन मिल रखे हैं कि कौन सा गेम मोड किस गेम्स में यूज़ होता है। लाइक इसमें COD, RDR2 एंड और ये सारे गेम्स हम लोग को इसमें देखने को मिल सकते हैं। तो ये हमारे प्रीसेट्स हैं एंड इसमें हमको 8 प्रीसेट मिलते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग 8 प्रीसेट्स के अलावा भी काम नहीं कर सकते। इसमें हमको 2 कस्टम प्रीसेट्स भी मिल सकते हैं जो कि हम लोग अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। तो वो मिलता है हम लोग को FN+9 प्लस FN+0 पे। तो वो मैं आपको दिखाता हूँ वो कैसे चेंज करते हैं। तो जैसे कि अभी यहाँ पे सारी लाइट चली है तो मैं अगर फंक्शन+9 दबाऊंगा तो यहाँ पे सारी लाइट्स बंद हो गई हैं। तभी यहाँ पे 2 कलर दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे कस्टम सेट्स किए थे। तो मैं फंक्शन+N दबाऊंगा तो ये सारी की चली गई है। एंड अब मैं यहाँ पे कोई भी की पे क्लिक करूँगा तो वो रजिस्टर्ड होनी स्टार्ट हो जाएंगी। एंड फिर फंक्शन+N दबाऊँगा, ये रजिस्टर्ड हो गई। तो अब मैं फंक्शन+7 दबाया तो ये कलर्स आए हैं एंड फंक्शन+9 दबाया तो जो मैंने रजिस्टर की थी वो की आ गई है। अब सेम फंक्शन+0 दबाया तो भी ये कोई भी कलर नहीं है। फंक्शन+N दबाया एंड जो भी की यहाँ पे मैं करना चाहता हूँ रजिस्टर्ड वो रजिस्टर्ड हो गई है। एंड फंक्शन+N दबाया तो अब ये कम्प्लीटली रजिस्टर्ड हो गई। तो जब अब मैं फंक्शन9 दबाया तो ये कलर आ गया एंड फंक्शन0 दबाया तो ये कलर आ गया। तो आप अंधेरे में गेम खेलते हो तो आप अपने अकॉर्डिंग
पर्टिकुलर की कलर चेंज करके अपने अकॉर्डिंग उसको प्रीसेट बना सकते हो, ताकि आपको अंधेरे में खेलने में कोई दिक्कत ना हो। तो ये कस्टमाइजेशन की बात हो गई, एंड इसमें हमको 20+ प्रीसेट्स मिलते हैं, जो कि हम लोग इनकी कलर की लाइट चेंज कर सकते हैं। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कीबोर्ड के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी मैंने आपको, तो अब बात क्या रह गई? गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग एक्सपीरियंस, चलो वो भी देख लेते हैं। मैंने इसमें वैलोरेंट प्ले करके देखा है, एंड जैसे कि हम लोग को मैकेनिकल कीबोर्ड में एक्सपीरियंस करने को मिलता है, बिल्कुल सेम एक्सपीरियंस देखने को मिला है। ऐसा तो कुछ ज़्यादा ये नहीं कि एफपीएस ज़्यादा बढ़ गया या फिर कुछ ज़्यादा ही किल हो जाए, वो तो आपके गेम प्ले के अकॉर्डिंग होता है, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छा फीडबैक मिला मुझे एंड काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है मेरा। तो यार ये रहा इन कीबोर्ड्स का पूरा रिव्यू। तो 1500 से लेके 1600 और मे बी कभी कभी 1800 तक के ये कीबोर्ड्स हैं, वो भी मैकेनिकल एंड वो भी ब्लू स्विच एंड रेड स्विच के साथ आने वाले, प्लस एंड इसमें RGB भी मिलती है। वैसे RGB नहीं, लेकिन हाँ इसमें कलर्स तो हम लोग को मिलते ही हैं। एंड मेन बात करें इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, इस प्राइस रेंज में वो भी मैकेनिकल की, वो भी इतने अच्छे फीचर्स के साथ, डेफिनेटली आपको लेना चाहिए। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है एंड मैंने खुद खरीदा है इसे, तो आपको भी लेना चाहिए। एंड इस प्राइस रेंज में आप RGB कह लो तो RGB नहीं मिली वैसे, लेकिन थोड़ा सा उसके लिए आपको बजट बढ़ाना पड़ेगा, तो उसमें आपको RGB मिल जाएगी, क्योंकि इसके एक और वेरिएंट है कॉस्मिक वाइट का, जो कि मैं आगे रिव्यू करूंगा, उसमें पर की RGB है, तो वो भी मैं आपको अगली वीडियो में रिव्यू करूंगा। तो इन फ्यूचर मैं और भी अच्छे कीबोर्ड्स लेके आऊँगा और भी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ माउस भी लेके आऊँगा। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में।